रास्ते कितने खूबसूरत होते हैं, ये हमें तभी पता चलता है जब हम चलना शुरू करते हैं। चाहे मंजिल मिले या ना मिले, रास्ते मुश्किल हो भले, पर चलना ज़रूरी है कहीं पहुंचने के लिए। कठिन रास्तों से गुज़रना ज़रूरी है कहीं पहुंचने के लिए। और जब आप अपनी मंजिल की ओर चलने लगते हो, चाहे रास्ते कितने भी कठिन हों, चलने का मज़ा आ ही जाता है।